हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मेरे द्वारा आजमाया हुआ काढ़ा बनाने जा रही हूँ। ये काढ़ा सर्दी जुकाम के लिए बड़ा लाभप्रद है। जैसे कि बारिश और सर्दी के मौसम आते ही ये छोटी छोटी परेशानियाँ हमें घेर लेती हैं, तो इसका इलाज हम घर पर ही कर सकते हैं। इस काढ़े को 2 से 3 बार पीने से ही आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम दूर हो जाएगा। यह काढ़ा पीने में काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो चलिए बनाते हैं एक बड़ा असरदार काढ़ा। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक, अजवाइन, हल्दी पाउडर, काला नमक, काली मिर्च पाउडर, लौंग, 2 इलायची, गुड़ और 1 गिलास पानी। गैस पर एक बर्तन रख देंगे और उसमें 1 गिलास पानी डाल देंगे। पानी हल्का गर्म हो चुका है, तो अब हम इसमें 4 लौंग डाल देंगे। इसके बाद ये काली मिर्च का पाउडर है हमारे पास। काली मिर्च अगर है आपके पास तो उसको आप क्रश कर लीजिए। तो ये काली मिर्च का पाउडर हमने डाल दिया। अब इसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल दी। हल्दी, जो कि बड़ी लाभदायक होती है, ये आप जानते हैं, तो आधा चम्मच हल्दी डाल दी। अभी धीरे धीरे गरम हो रहा है। हमने 2 इलायची ली थी। इलायची को थोड़ा सा क्रश करके आप इसमें डाल दीजिए। बीच बीच में इस मिक्सचर को आप हिलाते भी रहिए। ये हमारे पास अदरक है, जो कुटी हुई अदरक है हमारे पास, उसको हमने डाल दिया। अब इसमें थोड़ा सा गुड़, चीनी ना डाल के हमने गुड़ डाल दिया है। और अगर आपके घर में तुलसी है तो आप तुलसी के 2 पत्ते भी इसमें डाल दीजिए। वैसे इन सब चीज़ों की तासीर गर्म होती है और इसी कारण ये सर्दी और जुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब इस मिक्सचर को 10 मिनट तक गैस पर पकने दीजिए और आप इसे बीच बीच में धीरे धीरे हिलाते भी रहिए। ये देखिए, ये उबल रहा है और इसे हमें तब तक उबालना है जब तक कि ये आधा ना हो जाए। मतलब हमने 1 गिलास पानी लिया था, तो ये आधा हो जाना चाहिए, आधा गिलास बच जाना चाहिए। अब हम गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि हमारा जो काढ़ा है वो आधा हो चुका है। अब इसे मैं उसी गिलास में छान लूँगी। ये देखिए, काढ़ा हमने छान लिया है। अब इसमें हम इसको स्वादिष्ट और बनाने के लिए हम इसमें
थोड़ा सा काला नमक मिलाएंगे। हमारा सर्दी खांसी जुकाम के लिए काढ़ा तैयार है। 2 से 3 बार इसे पिएं। आप देखेंगे कि आपकी सर्दी खांसी गले की खराश सब गायब हो जाएगी। इसे आप ज़रूर लें, यह नुकसानदायक बिल्कुल नहीं। यदि आपको फ़ायदा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।